आखिर क्यों सुनाई देता है वो रहस्यमय साउंड? क्या कोई एलियन सभ्यता हमसे संपर्क करना चाहते हो, या फिर ये रहस्यमय साउंड किसी खुफिया मिलिट्री रिसर्च का हिस्सा हो जो वहाँ की सरकार उन लोगों से छिपा रही हो? मैं हूँ मिस्ट्रीज फॉर यू और मैं ऐसी ही रहस्यमय घटनाओं के बारे में बताता हूँ। तो वीडियो को स्किप ना करें और पूरा देखें और हमारे चैनल मिस्ट्रीज फॉर यू को सब्सक्राइब करें। तो आइए हम जानते हैं इस रहस्यमय साउंड के बारे में। खूबसूरत पहाड़ों से घिरा एक छोटा सा मरुस्थलीय शहर ताओस, जो अपने रहस्यमय साउंड के कारण वर्ल्ड फेमस है। इस साउंड को ताओस हम के नाम से जाना जाता है। रहस्यमय साउंड का यह सिलसिला 1990 से शुरू होता है, जो वहां पर रहने वाले कुछ लोगों को यह साउंड सुनाई देता है। इस रहस्यमय साउंड की फ्रीक्वेंसी लो होने के कारण वहां पर 2% की आबादी को यह साउंड सुनाई देता है। उन लोगों का कहना है कि यह रहस्यमय साउंड डीजल इंजन की तरह साउंड करता है। जब यह साउंड सुनाई देती है तब उन लोगों को घुटन, बेचैनी और मानसिक विकार जैसी समस्याएं होने लगती हैं। वैज्ञानिकों ने अपनी रिसर्च में यह जानना चाहा कि यह रहस्यमय साउंड कहां से और किस चीज से आ रही है। अब तक बनाई गई कोई भी डिटेक्ट मशीन इन रहस्यमय साउंड को डिटेक्ट नहीं कर पाई है। इस तरह की घटना सिर्फ मैक्सिको तक ही सीमित नहीं है। दुनिया भर में कई ऐसी रहस्यमय जगह हैं जहां पर ऐसी रहस्यमय साउंड सुनाई देने की घटना सामने आई है और ये साउंड एक रहस्य बने हुए हैं। फिलहाल तो हमारे पास कोई जानकारी नहीं है, लेकिन आगे हम शायद इतने डेवलप हो जाएंगे कि इन सारे रहस्यमय साउंड को डिटेक्ट कर पाएं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो मिलते हैं ऐसी ही एक रहस्यमय और रोमांचक वीडियो में। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।